ये एक ऐसा पक्षी है जो सब कुछ हवा में करता है। अरे कहना क्या चाहते हो? दरअसल इस पक्षी का नाम सूटी टर्न है, जो इतना हल्का होता है कि इसे हवा में तैरते रहना पसंद है। ये पक्षी घंटों नहीं बल्कि कई दिनों तक बिना जमीन में उतरे हवा में उड़ता रहता है। ये हवा में ही शिकार करता है और आराम करता है और कभी कभी तो सो भी लेता है। वैज्ञानिकों के अनुसार कुछ सूटी टर्न लगातार 4 से 5 दिनों तक जमीन पर ही नहीं उतरते। सच में प्रकृति के पास ऐसे कमाल के राज छुपे हैं जिनके बारे में जानकर हम हैरान हो जाते हैं।